फ्रेंड आज की इस वीडियो के अंदर हम ये देखेंगे कि अपनी बजाज इलेक्ट्रिक गाड़ी या और भी कोई गाड़ी आपके पास है, इलेक्ट्रिक गाड़ी या सीएनजी गाड़ी, तो उसमें जो आगे की जो सीटें होती हैं साइड वाली जिसमें अपन पैसेंजर बैठाते हैं, तो आपको सीटें जब भी लगानी है तो आपको गाड़ी को वेल्डिंग नहीं कराना है। इस तरीके का आपके पास एक ड्रिल मशीन होना चाहिए सिर्फ खाली, और साइड में जो हमारा सीटें लगती है जहाँ पे, वहाँ पे आपको 2 होल कर देने हैं इस तरीके से बराबर बराबर उनके, जिसमें अपना 10 mm का नट बोल्ट आ सके उसके अंदर। उसके बाद हम सीट अपनी तैयार करा लेंगे इस तरीके से, और सीट तैयार कराने के बाद फ्रेंड क्या होगा, 2 बोल्ट इसमें ऑलरेडी हम लगा देते हैं, और उन बोल्टों को पीछे की तरफ जाके यहाँ से ऊपर से अपन जो अपना होल किए तो उसमें वहाँ से बोल्ट डालेंगे, नट लगा के टाइट कर देंगे। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और जो हमारे चैनल पर हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।